ये लड़का अपना सिलेंडर लेकर गैस भरवाने जा रहा था कि तभी इसके सिलेंडर से एक छोटा सिलेंडर टकरा जाता है जिसमें लाखों के सोने की जेवरात के साथ एक आईफोन का बॉक्स रहता है, जिसे खोलकर चेक करने पर उसमें से नया न्यू आईफोन निकलता है, जिसे देखकर यह दंग रह जाता है कि तभी दुकानदार आवाज लगाता है तो ये वापस से सारे सामान को सिलेंडर में रख देता है और दुकानदार के पास आकर कहता है, अरे भाई साहब मुझे 7 किलो गैस भरवाना है। तो दुकानदार इसके सिलेंडर में गैस भरने लगता है। तब ये सोचता है कि उस कटे हुए सिलेंडर में बहुत माल भरा हुआ है जो लगता है कि इनको नहीं पता है। ऐसा करता हूँ, इनसे राय के भाव में खरीद लेता हूँ। इसलिए कहता है, मुझे एक पुराना छोटा सा सिलेंडर चाहिए जो बाहर पड़ा हुआ है। तब यह आकर कहता है, अरे ये सिलेंडर यहाँ किसने रखा है? तभी इसका बेटा कहता है, अरे पापा ये अपने एरिया के जो सबसे अमीर सेठ नहीं है उसी का आदमी ने यहाँ सिलेंडर रखकर चला गया है। तब चाचा इसको कबाड़ समझकर लड़के के हाथों 500 में बेच देता है। लेकिन आगे उस सेठ के साथ जो हुआ उसे देखने से पहले एक लाइक करके कमेंट में जय श्री राम का नाम जरूर लिख देना। तभी वह अमीर सेठ आकर कहता है, वह सिलेंडर कहाँ है जिसमें मैंने इनकम टैक्स वाले आने पर लाखों के माल छुपाए थे।